सनोज जी, आप क्या टाइप कर रहे हैं? सर ये सर ने मुझे मैटर दिया था, वही टाइपिंग कर रहे हैं। अच्छा, जी। तो ये बताइए, आपने वर्ड में लिखा हुआ है, जी सर। ये वर्ड को हम कैसे काउंट करेंगे? सर ये वर्ड काउंट करने के लिए सबसे पहले ये जो हम टाइपिंग कर रहे हैं ये नोट पैड में है। हाँ। और इसको काउंटिंग करने के लिए हमको सबसे पहले एमएस वर्ड खोलना पड़ता है। हाँ। और इसके लिए हम लोग विंडो प्लस आर हाँ। क्लिक करेंगे तो एक डायलॉग बॉक्स खुलता है। हाँ। उसके अंदर आप विनवर्ड टाइप करते हैं, उसके बाद इंटर करते हैं। और ये जो मैटर होता है नोट पैड पे, इसको कॉपी करके फिर विनवर्ड में मैंने एमएस ऑफिस में जाके हाँ। कंट्रोल भी कर देते हैं। जी। तो सर उसमें सारा मैटर जो रहता है वो दिखा देता है कि अच्छा कितने अच्छा। लेटर टाइप किए हैं। अच्छा, तो हमको करके दिखाइए तो आप। जी सर, एक बार कॉपी करना। ठीक।